अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ मेरी यूट्यूब फैमिली सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे। आज मैं आपके साथ जो है मूली के पराठे हैं उनकी रेसिपी शेयर करूँगी। बहुत ही मज़ेदार ये मूली के पराठे बनते हैं। सर्दियों की सौगात है, सर्दियों में मूलियाँ फ्रेश आती हैं तो सब लोग ही जो है मूली के पराठे बहुत ही शौक़ से खाते हैं और बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। तो आप भी ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करिएगा। तो सबसे पहले मैंने मूली ले ली है और बहुत बड़ी मूली थी तो मैंने इसको 2 से 3 पीसेस में कट करके इसको छील लिया है। अब हम इसके जो है अच्छे तरीके से कद्दूकश कर लेंगे। तमाम मूलियों को हमने कद्दूकश कर लेना है। आप भी ज़रूर बना के ये मूली के पराठे ट्राई करें, यकीन करें बहुत ही मज़ेदार बनेंगे और सब बहुत ही पसंद करेंगे, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो मैं तमाम जो है मूलियों को कद्दूकश कर लूँगी। इसके बाद जो है इसको तमाम मूली जब हम कद्दूकश कर लेंगे तो निचोड़ कर इसका पानी निकाल लेंगे ताकि एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। और पराठों में जो है मूली का एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और इससे हमारा ये जो है मसाला अच्छे तरीके से तैयार नहीं होता। ये देखें इस तरीके आप हाथ की मदद से ये देखें कितना आप देख सकते हैं, डुबा लेंगे मूली को तो आप देख सकते हैं कि कितना पानी इसमें से निकल रहा है। तमाम पानी आप निकाल लें और फिर तमाम खुश्क मसाले और धनिया वगैरह हम कट करके इसमें डालेंगे। तो धनिया मैं थोड़ा ज़्यादा मिकदार में ले रही हूँ, आप चाहें तो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। धनिया इसमें अच्छा लगता है तो ये थोड़ा मैं आधी गड्डी तकरीबन इसमें धनिया की डाल रही हूँ। तो आप अपनी मर्ज़ी से कटिंग इसकी कर सकते हैं, मोटा पतला जिस तरह आपको पसंद है कटिंग करके आप इसमें शामिल करें। तमाम ये देखिए धनिया को मैंने कटिंग कर लिया है और ये अब हम मूली में शामिल कर रहे हैं। इसके बाद हमने जो है तमाम खुश्क मसाले वो भी डाल देंगे। आधी चम्मच मैं इसमें सुर्ख मिर्च की डाल रही हूँ, नमक डाल रही हूँ आधी चम्मच, या हस्बे ज़रूरत आप डाल सकते हैं। और आधी चम्मच इसमें मैंने हल्दी की डाली है। तमाम चीज़ें डालकर इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। और थोड़ा सा ये मैंने इसमें ज़ीरा डाला है, कुटा हुआ धनिया और ज़ीरा था, मैंने मिक्स करके इसको पीस लिया है और ये मैंने शामिल कर दिया है। आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। इसको अच्छे तरीके से मिक्स करें। देखें जी मैं हाथ की मदद से मिक्स कर रही हूँ, चम्मच से भी हम कर सकते थे लेकिन चम्मच के साथ इतनी अच्छी मिक्सिंग नहीं होती और तमाम मसाले जो है मूली के अंदर अच्छे तरीके से नहीं जज़्ब होते। तो आप भी कोशिश करें कि हाथों को धो लें और जो है अच्छे तरीके से मसाले को अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। आटा ले लिए, हम इसके छोटे छोटे पेड़े बनाएंगे। 2 पेड़े बना रही हूँ ताकि हम जो है इसको जो है एक रोटी को बेल कर उसके ऊपर मसाला लगाकर ऊपर दूसरी रोटी के साथ इसको बंद कर सकें। इस तरीके से आप पेड़े बना लें। अब हम इसको बेलेंगे, पेड़ों को किनारों को थोड़ा पतला करेंगे। उसके बाद हम बेलन की मदद से इसको अच्छे तरीके से बेल लेंगे। कोशिश किया करें कि किनारों पे आप बेलन लगाएं ताकि किनारे मोटे ना आएँ। मोटे किनारे बिल्कुल अच्छे नहीं लगते खाने में। तो इस तरीके से आप बराबर रोटी को बेला करें। अब ये देखिए मैंने एक रोटी बेल ली है, इसी तरीके से मैं जो है दूसरी रोटी को भी बेल लूँगी। बराबर रोटियां बेलने के बाद जो है हम इसमें जो है मसाला लगा लेंगे। मैंने तो ये रेसिपी बनाई है, मेरे घर वालों को सबको बहुत पसंद आई है। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, इंशाल्लाह आपके घर में सबको जो है पसंद आएगी, बच्चों को बड़ों को सबको बहुत ही पसंद आती है। आप चाहें तो इसको चाय के साथ भी जो है सर्व कर सकते हैं, चाहे तो आप चटनी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही मज़े की लगती है। ये देखिए मैंने दूसरी रोटी भी बेल ली है, थोड़ा सा हाथ की मदद से इसको बड़ा करके। अब हम इसमें जो है मूली का जो हमने मिक्सचर बनाया है ये अच्छे तरीके से फिल कर लेंगे। अच्छे तरीके से फिल करने के बाद इसके साथ हम ऊपर जो है दूसरे जो रोटी हमने बेल के रखी हुई थी, ये देखिए रोटी के साथ जो थोड़ी मूली वगैरह लगी क्योंकि मैंने बेल के मूलियों के ऊपर ही इसको रख दिया था। तो इस तरीके से आप किनारे से दबा कर इसके अच्छे तरीके से इसको बंद कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने देखें तमाम किनारे जो है अच्छे तरीके से इक्वल कर दिए हैं, बराबर कर दिए हैं।
और इस तरह बाकी जो है हम हाथ की मदद से थोड़ा सा इसको और बड़ा कर लेंगे रोटी को, ताकि बहुत ज़्यादा मोटी रोटी ना हो। और तवा ये देखें थोड़ा गर्म हो चुका है, तो अब मैं इसके ऊपर रोटी डालने लगी हूँ। ये बहुत ही मज़ेदार जो है हमारा मूली का पराठा तैयार होगा। ये देखें जी, एक तरफ से मैंने टर्न कर लिया, हल्की फुल्की साइड से रोटी पक चुकी है। अब फ़ौरन ही हम दूसरी साइड जो है घी लगा लेंगे, ताकि हमारा पराठा अच्छे तरीके से पक जाए। देखिए हमने इस तरीके से गोल गोल रोटी को घुमा लेना है। और इस तरह साइडें जो कच्ची रह गई हैं उनको भी अच्छी तरीके से हमने गोल्डन सा कर लेना है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें। ये देख सकते हैं हमने तमाम तरफ से जो है पराठे को अच्छे तरीके से पका देना है। देखिए मैं फ़ोल्ड करके इस वजह से पका रही हूँ कि मैंने बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं रखी हुई, दरमियान में आंच जो है थोड़ी तेज़ होती है, तो इस वजह से मैं इस तरीके से रोटी बना रही हूँ। देखें ताकि पूरी रोटी अच्छे तरीके से बन जाए। अब दूसरी साइड भी हम इसके घी लगा के उसको भी पका लेंगे, और दोनों तरीके से हम दोनों तरफ से हमने अच्छे तरीके से रोटी को पका लेना है, ताकि जो है कोई भी साइड कच्ची ना रहे। देखें हमारा कितना ज़बरदस्त पराठा तैयार हो चुका है। दूसरी साइड से भी हम पकाएंगे। ये देख सकते हैं आप मेरे पराठे की फाइनल लुक। ये देखें जी, कोशिश किया करें कि आप पराठे को ज़्यादा जब तवे पे डालें तो बहुत ज़्यादा इसको हिलाया करें, ताकि पराठा एक जैसा जो है बराबर पक जाए, कहीं से भी जले ना आपका पराठा। और जो जगह कच्ची रह जाती है उसको भी पका लिया करें। इसी के साथ आपको मैं फाइनल लुक इसकी दिखा देती हूँ। आपसे इजाज़त चाहूँगी, मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।